तो फिर हम यहाँ पर पीकॉक, मेरा मतलब पीकॉक देखो इसका सेकंड पार्ट। तो हाँ इस वीडियो पे 4 लाख लाइक्स, ये क्योंकि 4 पीकॉक, मेरा मतलब 4 बर्ड्स। तो इन दोनों का मैच शुरू होने वाला है और मैं रेफरी। तू ना यहाँ पे बैठ जा, यहाँ पे खड़े हो जा। मैं यहाँ पर बैठता हूँ, तुम लोग करो, मैं तुम्हारी यहाँ पे रख दो पीकॉक, मैं दे दूंगा। चल ठीक है, एक पीकॉक तो हमने ले लिया वहाँ पे साइड में। गाइस लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना। लाइक एंड सब्सक्राइब गाइस बिल्कुल कर देना, क्योंकि पीकॉक की वीडियो बहुत मस्त वाली है। और सेकंड पार्ट भी आएगा, यू हैव फर्स्ट पार्ट होने चाहिए। लाइक एंड सब्सक्राइब होएंगे तो हम सेकंड पार्ट लाएंगे, नहीं तो नहीं लाने वाले हम। ये टंगा हुआ है गंदा, 1 2 3 गो। और ये गंदा शॉट गलत। दोबारा से स्टार्ट करो गेम। गिरा दी सारी। मैं काउंट करूंगा। ओए दोनों एक ही में मार रहे। तो ये यही परी। अब तुम लोग लड़ाई मत करने लग जा रहे। 1 पॉइंट इनको जाएगा। मेरे सर से मारना। भाई गिर गई दूर। भाई इसके तो नहीं होएगी, इसने ऊपर मार रही थी। भाई 2 पॉइंट ले गई ये लड़की। नहीं, इस बार इसके 1 पॉइंट हुए हैं। बैठे मारी थी भाई, कुछ ही दूर गई। मार। मेरे कितने पॉइंट है? तेरे तो 2 है, इसके 1 है, तेरे 1 है। मेरे टाइम से मार वाला लगा था थोड़ा सा। तुम लोगों के पॉइंट ही नहीं है, करो। हाँ पॉइंट तेरे तो 2 ही है, इसके 3 हो जाएगी। इसके 1 ही है। मेरे 3 हो जाएगी। नहीं अभी नहीं होएंगे, अभी मैं देख कर बोल रहा हूँ रेफरी। 3 हाँ 3 गिरेगी। ऐसे ही गई थी। जो आवाज आ रही है उसको आप इग्नोर मारिए। यस 4 पॉइंट बैठे। यार कितने धीरे मारते हैं, खाना वाना खाती नहीं है। भाई इसका तो होगा 2 पॉइंट। गाइस तो ऐसे ही गई थी। ऐसी गई थी। ओ बेटे रेफरी, अबे रेफरी देगा किसको दूं? मुझको तुमको दे दो, बेचारी लड़की को। ओ बेटे दूर फेंक दी, 6 रन। और यहाँ पे क्रिकेट। ओ मैं भाई पंखे पे से एक। ओ बैठे लग गया। तगड़े वाला। बैठे तगड़े वाला नहीं। यार ब्रेक वो जो होता है ना उसको कर। तो गाइस 2 मिनट के लिए मैच। तो गाइस मैं फैन ऑन कर देती हूँ। एक गाइस हाँ लेकिन ये गई ना भाई, गया काम से गया। फिर गाइस करने वाले हम लोग, फिर गेम स्टार्ट करने वाले, तो खेलने वाले हम लोग। तो इसके पॉइंट और था, तू पहले बोल दिया तो तूने। हाँ तेरे 4 है, इसके 1 है। नहीं इसके 2 है। काफी फेंक दी। 5 10 पॉइंट है ना। ओए लगते वाला है। इसके हुए 3, मैं वो हिट में ही इसके हुए 5, अगर वो ऐसे चल इसके हुए 6, इसके हुए 6। तुम्हारा रैकेट तुम्हारा। भाई इसके तो हो गए भाई 7 पॉइंट। और अपनी बहनी जी खुशी, कमान खुशी, आद्या, मेरा मतलब कमान आद्या। मैं इसका नाम भूल जाता हूँ, इसके 2 नेम है ना। तेज मार। 2 मार भाई 4 पॉइंट, लेकिन बहुत पास है, इतनी भी दूर नहीं है। भाई मार ही नहीं आता इसको। भाई कोई नहीं आते, आगे पॉइंट बढ़ेंगे। कितने हो गए? 4 ओ मारी भाई। 5 हो गए, 5 हो गए, मेरा मतलब 5। और इसके भी
और उसके 6। ब्रैकेट में लग गई। कोई बात नहीं, किसी के भी पॉइंट नहीं बढ़ेंगे। ये भी मारती नहीं है मैं। इसकी हो गए कम से कम 8। 2 पॉइंट ये। अरे मेरे कितने हुए? 8। भाई इसके हो गए 7। भाई इसके हो गए 9। किसके? मेरे। और इसके हो गए 8। 10 जीत गई। देखते हैं नेक्स्ट पार्ट में कौन जीतता है। बाय।